बांदा में देर रात हुई तेज बारिश के बाद नगर पालिका की तैयारियों की पोल खुल गई है। शहर के कई इलाकों में जल भराव हो गया, जिससे लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। स्वराज कॉलोनी, लोहिया पुल, सेंधु तलैया और मवई ग्रामीण सहित कई क्षेत्रों में सड़क और गलियों में पानी भर गया। जिला प्रशासन का कहना है कि जल निकासी के लिए संबंधित विभागों को आवश्यक निर्देश दिए गए हैं। बारिश के बाद बांदा शहर के कई मोहल्लों में जलभराव की स्थिति बन गई। कई स्थानों पर सड़कें पानी में डूब गईं और लोगों का आवागमन प्रभावित हुआ। स्वराज कॉलोनी सहित कई इलाकों में घर के आसपास पानी भरने से स्थानीय लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। स्थानीय लोगों का आरोप है कि मानसून से पहले नालियों और नालों की समुचित सफाई नहीं कराई गई, जिसके कारण बारिश का पानी निकल नहीं सका। कई स्थानों पर जलभराव इतना अधिक हो गया कि गंदा पानी घरों तक पहुंच गया। शहर के अन्य इलाकों के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्रों में भी जलभराव की शिकायतें सामने आई हैं। लोगों ने नगर पालिका से जल निकासी व्यवस्था को बेहतर बनाने और स्थायी समाधान की मांग की है। जिलाधिकारी अमित आसेरी ने बताया कि जलभराव वाले क्षेत्रों की निगरानी की जा रही है और संबंधित विभागों को तत्काल जल निकासी सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए हैं। प्रशासन का कहना है कि स्थिति सामान्य बनाने के लिए आवश्यक कार्यवाही जारी है। वहीं स्थानीय लोगों का कहना है कि भविष्य में ऐसी स्थिति से बचने के लिए स्थायी जल निकासी व्यवस्था विकसित की जानी चाहिए। शुभम सिंह, बांदा। सर, आज बारिश के कारण कई क्षेत्रों में जलभराव की स्थिति उत्पन्न हो रही है। ग्रामीण लोगों का आरोप है कि नगर पालिका द्वारा साफ सफाई नहीं की जा रही, इस वजह से जलभराव हो रहा है। रात 3 बजे से लगातार बारिश हो रही है। सभी नगर पंचायतों में और नगर पालिकाओं में मैसेजिंग सुबह से ही कर दी गई है कि अपने जहाँ पर भी ब्लॉकेज हो रहे हैं पानी की निकासी के तहत उनको सबको ठीक। मवई विद्रुप की प्राइमरी भाग 2 की वहाँ का जो भराव है, जैसे नाला बनवाया था, नाला भी बना है तो नाला झल्लू चमार का मतलब वहाँ से बांधा हुआ है, वो पानी वहाँ नहीं निकल रहा है। 6 साल तक का बच्चा वो भी डूब जाता है। जो लल्लू पहलवान का नाला तालाब है वो भी तालाब को मतलब पानी में इतना बारिश नहीं हुआ उनका कि मतलब घर में भरना चाहिए पानी, वो पूरा पानी यहाँ वहाँ का घूम घाम के पूरा हमारे मतलब घर में आ रहा है। इसमें कार्रवाई जल्दी से जल्दी। अम्मा, पानी भर जाता बेटा। कहाँ? घर के अंदर। अच्छा, क्या नाम है आपका? निजाम। ये मोहल्ला कौन सा है? सेंधु तलैया। ये बरसात में इस तरह की स्थिति हमेशा होती है क्या? हमेशा होती है बेटा, हमेशा। इसकी शिकायत वगैरह सूचना वगैरह देते हैं आप कभी? सब कुछ दे चुके, सब काके के वो साहू बने थे, वो देख गए, सब कोई देख जाते हैं, चले जाते, कोई कुछ नहीं करता है। इस बार तो भाजपा की सरकार है और अंकित बासु कह रहे हैं कि हमने लगभग बांदा की नाम है आपका? मोहम्मद अनीस। कौन सा मोहल्ला है ये सेड़ू तलैया है। गली वगैरह कुछ नाम है इसका? सेड़ू तलैया बस्ती है ये। बस्ती है। हाँ। अच्छा, सेड़ू तलैया टावर के पास। बरसात के मौसम में किस तरह की स्थितियां हैं आपके मोहल्ले में? इस तरीके की स्थिति है यहाँ कि निकलना मुश्किल है कि बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे, बड़ी परेशानियाँ हैं। इतनी परेशानी है कि आज कोई बच्चा यहाँ के स्कूल नहीं गया, किसी घर का। इतना पानी भरा था, अभी 10 मिनट पहले ये खाली होना चालू हुआ। नहीं इतना। क्या नाम है छोटू तुम्हारा? आदित्य कुशवाहा। आदित्य कुशवाहा। कहाँ रहते हो? चमगौड़ी। अभी कहाँ जा रहे हो? जा रहे जिला परिषद। जिला परिषद। जिस रास्ते से निकल रहे हो यहाँ पे क्या स्थिति है? यहाँ बारिश की तक पानी है, निकलने में दिक्कत होती है, गाड़ी बंद हो गई। अब देखते हैं स्टार्ट होती है नहीं होती। कौन सी जगह है ये? कौन सी जगह है ये है चमगौड़ी लोहिया पुल। लोहिया पुल। ये पहले भी ऐसी स्थिति है कि? अच्छा बताइए, यहाँ पर जल भराव हुआ है, कैसे जल भराव हो गया आप लोगों के घरों के पास? ये जल भरा हुआ है, ये आगे जो से जीसीबी से नाला तोड़ दिया गया। कहाँ पर? कहाँ पर? ये पेट्रोल पंप के पास। अच्छा, तो किस तरह की दिक्कत आप लोगों को हो रही है उससे? दिक्कत क्या हो रही है, घर मकानों में पानी घुस गया है, कच्चे मकानों में घुस गया है पानी नहीं निकल पा रहा क्या? पानी नहीं निकल पा रहा, जाम लगा है। अच्छा, कितने बजे आपका? श्याम जी। तो कहाँ से कहाँ जा रहे थे आप? बबेरू से आ रहे थे हमने सोचा यहाँ से पास पड़ता है मार्केट, तो हम इधर से आए। अब समझ लीजिए हमने सोचा इतना गहरा नहीं होगा पानी, नाला ना साफ होने के कारण से ये हुआ। जो छोटे छोटे बच्चे अगर न होते तो हम आज गाड़ी पे बहुत परेशान आ जाते, बहुत परेशानी में आ जाते, और हॉस्पिटल में बच्चा भर्ती है। इसके कारण से हमने जल्दी कारण से इधर से आए। ये नाला ना साफ होने के वजह से। क्या नाम है आपका? रमेश शंकर। रमेश शंकर जी, ये कौन सा एरिया है?
ये सूढ़ू तलैया। सेड़ू तलैया। किस तरह की स्थितियां हैं यहाँ पर बरसात के बाद? यहाँ पर पानी भर जाता है, समस्या दूर ही नहीं हो गई है। बहुत पुराना मैटर है, कोई समझ ही नहीं रहा है। कब से यहाँ पर पानी भरा है? ये बरसात जब भी होती है तब दिक्कत हो जाती है। देख रहे हैं आपको भी, गाड़ी घोड़ा बच्चे पढ़ाई नहीं कर पाते, नहीं जा पाते।